हाय गाइस, सो गाइस जो आप लोग कॉमेडी वीडियो बनाते हो गाइस, आपको वहाँ से आपको छोटे छोटे साउंड इफेक्ट की ज़रूरत पड़ता है तो गाइस आप वो यूट्यूब से डाउनलोड कर लेते हो, लेकिन गाइस आपको पता नहीं चलता कि वो कॉपीराइट फ्री है या कॉपीराइट है। तो गाइस आज की इस वीडियो का जो टॉपिक है गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा गाइस कि आप किस तरह से 50 से ज़्यादा फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो कॉपीराइट फ्री। तो गाइस वीडियो एंड तक जरूर देखना गाइस, क्योंकि गाइस अगर मैं वीडियो एंड तक नहीं देखो तो गाइस आपको कॉपीराइट फ्री फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड किस तरह से करते हैं आपको पता नहीं चलेगा। देखो गाइस, आपको यूट्यूब में बहुत सारे ऐसे फनी साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, वो गाइज आपको काफ़ी पुराना हो गया है। एंड गाइज मैं जो आपको साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड करने के बारे में बताऊंगा गाइज, उसमें गाइज आपको प्रोफेशनल न्यू टाइप का जो अधिकतर यूट्यूबर्स यूज़ करते हैं कॉपीराइट फ्री फनी साउंड इफेक्ट को। तो गाइज मैं यूट्यूब से डाउनलोड करने के लिए आपको नहीं सिखाऊंगा गाइज, मैं आपको ऐसे आपको मतलब कि पॉपुलर फनी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने से मतलब दिखाऊंगा लाइव प्रूफ, आप भी कर सकते हो। तो गाइज उससे पहले इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देना, और गाइज इस चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए गाइस, मैं जितना आपको मोबाइल की स्क्रीन पर एंड गाइस मोबाइल की स्क्रीन पर ले जाने के बाद ही आपको बताऊंगा किस तरह से आप डाउनलोड कर सकते हो फनी साउंड इफेक्ट को कॉपीराइट फ्री। तो गाइस देखो, आप अपने ये कॉपीराइट फ्री मतलब इफेक्ट को आप लगाते हो तो गाइस आपका वीडियो का एक प्रोफेशनल लुक देता है। तो चलिए गाइस, मैं ले चलता हूँ आपको मोबाइल की स्क्रीन पर। सो गाइस फाइनली हम आ गए हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। एंड गाइस आपको क्या करना है गाइस, मैं स्टेप बाय स्टेप आपको समझा दूंगा, तो गाइस वीडियो ध्यान से देखना बिना स्किप किए। तो गाइस देखो, आपको क्या करना है गाइस, सिंपल है गाइस, आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत है गाइस। इस एप्लीकेशन से गाइस आपको कोई भी कॉपीराइट का मतलब का इशू नहीं देखने को मिलेगा। ये जितने भी साउंड इफेक्ट का आपको दिखाई दे रहा है ये सब कॉपीराइट फ्री है, आपको कोई टेंशन लेने का कोई ज़रूरत नहीं है। तो सिंपली आपको इसको डाउनलोड करने के लिए क्या करना होगा, सिंपली मैं स्टेप बाय आपको स्टेप दिखा देता हूँ। तो गाइस इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कैसे करना का मतलब मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ साउंड इफेक्ट प्ले करके दिखा देता हूँ। तो देखिए गाइस, मैं पहला नंबर प्ले करके दिखा देता हूँ। सो गाइज आपको यहाँ से बहुत सारे फनी साउंड आपको इफेक्ट मिल जाएंगे, 50 से ज़्यादा आप यहाँ से फनी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो। तो गाइज अब बात करते हैं गाइज इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कैसे करना है। तो सिंपली गाइज आपको क्या करना है गाइज, सिंपली आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन के अंदर चल जाना है गाइज। इसमें आपको कॉपीराइट का ऑप्शन कोई डर नहीं है। तो सिंपली गाइज आपको यहाँ पे सर्च बार पे गाइज सर्च कर लेना है गाइज साउंड इफेक्ट। अब गाइज आप वीडियो को छोड़ देंगे, लेकिन गाइज आपको वीडियो को छोड़ना नहीं है। सिंपल आपको सब बहुत सारे आपको एप्लीकेशन मिल जाएगा, तो आपको वो एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत नहीं। सिंपली ये नाइजेरिया साउंड इफेक्ट को आपको डाउनलोड कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद गाइज आपको इस एप्लीकेशन से डाउनलोड करते हो तो गाइज आपको कॉपीराइट फ्री आपको यहाँ पे आपको प्रोवाइड करता है ये एप्लीकेशन। तो आई होप कि गाइज आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।